हेलो। आज हम इस वीडियो में एसएससी सीजीएल का जो टाइपिंग होने वाली है उससे रिलेटेड कुछ बातें करेंगे। मैंने CHSL 2020 का टाइपिंग दिया था और CHSL 2021 का भी टाइपिंग दिया था। CHSL 2020 टाइपिंग में मेरा मार्क्स ठीक ठाक था, फिर भी टाइपिंग में फेल था। और अभी जो CHSL 2021 देकर आया हूँ, जो 10 मिनट का टाइपिंग था मैंने 7 मिनट में ही किया है और एक्यूरेसी भी लगभग बढ़िया था। टाइम था इतना कि मैंने सारा कुछ देख लिया है, सब कुछ सही था। शुरुआती में मैं यही बताऊंगा कि एग्ज़ाम में कैसे क्या करना है, एग्ज़ाम में जो प्रेशर होता है, किस चीज़ का प्रेशर होता है और कैसे अभी जो भी 8-10 दिन बचा है तो इतने दिनों में कैसे क्या करें। तो सबसे पहली बात हम करेंगे कि क्या इतने दिनों में कितना टाइपिंग स्पीड चाहिए। तो टाइपिंग सबको पता होगा कि वही लगभग 27 से 28 चाहिए। यहाँ पे CHSL में 35 के स्पीड के आसपास चाहिए और वही हम CGL की बात करें तो यहाँ पे लगभग 27 से 28 वर्ड पर मिनट का स्पीड चाहिए, जो काफ़ी नॉर्मल है। अगर आपने 10-15 दिन पहले से भी स्टार्ट किया होगा या 1 महीने से तो आराम से इतना स्पीड किया जा सकता है, इतना ज़्यादा मुश्किल नहीं है। और सबसे बड़ी बात ये कि इसका जो CHSL का जो एरर परसेंट होता है वो OBC या जनरल को छोड़ दे, जनरल का 7% और बाकी सबका 10% होता है। और यहाँ पे हम बात करें तो इसका जनरल का 25% है और ओबीसी का जनरल का 20% और ओबीसी का 25% के आसपास, और बाकी कैटेगरी के भी इसी के हिसाब से। तो यहाँ पे एरर परसेंटेज काफ़ी ज़्यादा है। तो अगर आपका टाइपिंग स्पीड अभी 25 के आसपास भी है, अगर मान लीजिए अगर 25 के आसपास भी है या वहाँ पे 25 के आसपास आसपास भी करके आते हैं और मान लीजिए 1-2 लाइन मिस भी हो जाता है तो ज़्यादा चांस है कि आप फेल ना हो सकता है कि अगर आप बीच में भी ज़्यादा एरर किए हो और लास्ट में भी आपका 1-2 लाइन छूट गया स्पीड कम होने के कारण, तो वहाँ पे फिर प्रॉब्लम हो सकती है। लेकिन अगर शुरू से सारा कुछ ठीक है, ज़्यादा एरर नहीं है, 1-2 वर्ड में एरर है और लास्ट का 1-2 लाइन छूट भी जाए तो भी ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं होने वाली है। तो ये काफ़ी अच्छी बात है क्योंकि एरर ज़्यादा दिया हुआ है, पहले इतना ज़्यादा नहीं था। तो 27-28 का स्पीड ज़्यादा नहीं है। आराम से अगर अभी से भी सुबह शाम 1-1 घंटा करते हैं तो इतना दिन में भी पॉसिबल है। और बाकी जो सीरियस कैंडिडेट होंगे वो शुरू से करते आ रहे होंगे। वैसे देखें तो अगर अभी आपका 30 या 40 के आसपास है, 40 पे है तो 100% रहिए कि 40% है तो वहाँ कोई दिक्कत नहीं होने वाली है। अगर अभी 30-32 है तो थोड़ा ट्राई कीजिए कि और आगे उसको ले जाए। अब हम बात करते हैं एग्ज़ाम में कैसा प्रेशर होता है। तो सबसे पहले यहाँ पे होता है लक मायने रखता है, क्योंकि वहाँ पे आपको कीबोर्ड कैसा मिलता है। अगर लैब अच्छा मिल गया, कीबोर्ड अच्छा मिल गया तो कम का स्पीड है तो भी वहाँ जाकर आप बेटर कर लीजिएगा। और मेरे साथ 2020 में क्या हुआ था, CHL 2021 में 2020 में कि कीबोर्ड अच्छा नहीं था, काफ़ी ज़्यादा हार्ड था। और मैंने बोला भी तो चेंज नहीं किया, बोला कि अभी बच्चा जो मेरा सेकंड शिफ्ट में था और बोला है कि फर्स्ट शिफ्ट का बच्चा तो इसी पे कर कर गया है, तो चेंज वो नहीं किया और काफ़ी ज़्यादा हार्ड था जिसके कारण मुझे परेशानी हुई और एरर ज़्यादा हो गया और सिलेक्शन नहीं हुआ। और इस बार गए तो एकदम बढ़िया कीबोर्ड था। तो ये काफ़ी मायने रखता है कि कैसा कीबोर्ड वहाँ पे मिलता है। तो इसीलिए आप घर पे प्रैक्टिस करते तो हार्ड पे भी प्रैक्टिस कीजिए और सॉफ्ट पे भी कीजिए, और ज़्यादा चांस है कि वहाँ पे हार्ड मिले। और हार्ड पे करके जाइएगा तो वहाँ पे सॉफ्ट पे हो जाएगा। लेकिन पहले से आप यहाँ पे सॉफ्ट पे कर रहे हैं और वहाँ अचानक हार्ड मिल जाए तो फिर प्रॉब्लम आ सकती है। तो इसीलिए ट्राई करें कि हार्ड कीबोर्ड पे प्रैक्टिस करें घर पे। और वहाँ जाइएगा तो थोड़ा बहुत टक टक का आवाज़ भी आते रहता है, तो सबका प्रेशर, हर बच्चा टक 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 खूब करेगा तो थोड़ा बहुत दिमाग में प्रेशर आता है। तो इसलिए अगर घर पे प्रैक्टिस करते तो लास्ट के 2-3 दिन अगर प्रैक्टिस करते हैं तो फ़ोन में टक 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 का जो साउंड होता है कीबोर्ड का वो बजा लीजिएगा और करके देख लीजिएगा। खैर ज़्यादा इससे कोई ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं होती है, लेकिन थोड़ा बहुत प्रॉब्लम होता है, तो क्यों ना पहले से ही सावधानी बरती जाए। और देखें तो फ़ॉन्ट साइज़ ये भी मैंने यहाँ पे घर पे प्रैक्टिस करके गया था तो फ़ॉन्ट साइज़ बड़ा था, वहाँ गया तो काफ़ी छोटा था, तो शुरू में इसके कारण भी थोड़ा बहुत प्रॉब्लम हुआ। तो फ़ॉन्ट साइज़ रखते हैं तो आप यहाँ पे भी छोटा रखिए, क्योंकि वहाँ पे मिलेगा तो काफ़ी इतना लाइन छोटा लाइन मिलता है। एक तो इतना बड़ा स्क्रीन होता है, उस पर भी ऊपर मैटर लिखा होता है और छोटा सा बक्सा, बस 2 बक्सा ऊपर लिखा रहता है और नीचे, और छोटा सा बक्सा लगभग इतना सा बक्सा में 7 लाइन 8 लाइन के आसपास रहता है, तो काफ़ी छोटा छोटा फ़ॉन्ट होता है। तो घर पे भी प्रैक्टिस करते हैं तो छोटा छोटा फ़ॉन्ट पे कीजिए आराम से, फिर वहाँ ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं होगी। बात करें सॉफ्टवेयर तो अधिकतर बच्चा सोनी टाइपिंग ट्यूटर यूज करता है, तो फ्री वाला भी है सोनी टाइपिंग ट्यूटर,
फ्री वाला भी है और पेड भी है, तो आप जैसे चाहे वहाँ पे यूज कर सकते हैं। वो पूरा एकदम उसका जो पैटर्न है वो एग्ज़ाम जैसा ही है। तो ये सब है, आराम से कीजिए। टाइपिंग इतना ज़्यादा हार्ड होने वाला नहीं है। CHSL का थोड़ा हार्ड है, लेकिन CGL का बहुत नॉर्मल है। तो रिलैक्स रहिए, ज़्यादा टेंशन नहीं लीजिए। 30 के आसपास है तो ठीक है, अगर जितना 30 से ऊपर जाइएगा उतना ज़्यादा सेफ रहिएगा, और 40 तक है तो